हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? इस आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर थंबनेल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास भी वन प्लस का 15 डिवाइस है? जी कैसे, अगर आपके पास भी वन प्लस का 15 डिवाइस, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, आने जाए कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं स्मोक 100% फिक्स कर रहा हूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक कर देना। यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन आपकी लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। आपका सवाल है, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमारा मोबाइल पानी में घुस चुका है, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारा मोबाइल में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आता है। कोई भी सवाल हो, आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। सबसे पहली बात तो आपको आना है सेटिंग में। जैसे आप सेटिंग में आओगे, थोड़ा सा नीचे आओगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सिस्टम अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई अपने मोबाइल को जब से अपडेट किया है हमारे डिवाइस का स्पीकर में आवाज़ आ नहीं रही है या कम आ रही है। आपको एक चीज़ बोलना चाहूँगा, जो वन प्लस के डिवाइस होते हैं, कभी कभी वन प्लस के डिवाइस में अपडेट के साथ साथ बग आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने के लिए मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपका डिवाइस में स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का ही वेट करना पड़ेगा। ये एक सॉफ्टवेयर होता है, सॉफ्ट अपडेट के साथ ही फिक्स होगा। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें। देन आपको उसके ऊपर एक ऑप्शन दिखाई देगा एसेबिलिटी एंड कन्वेंशन का, इस पर आपको क्लिक करना है। एसेबिलिटी पे जाना है। यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन मिलेंगे, जनरल, विजन, हेयरिंग, इंट्रैक्शन। आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग पे। सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग का। ये एक आपकी स्पीकर की सेटिंग होती है। जिन डिवाइस में 2 स्पीकर होते हैं उनका एक बंद कर सकते हो, चाहे नीचे का या ऊपर का। जिनके में एक ही होता है उसे परमानेंटली बंद कर पाते हो। तो ये स्पीकर की सेटिंग है। तो आप चेक कर लेना ये आप लेफ्ट है कि राइट है। अगर ये लेफ्ट है राइट है तो आपको इसको बीच बीच में लगा देना है। प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में साउंड आने लगेगा। एंड किसी भाई का सवाल है, हमारा तो भाई ऑलरेडी बीचों बीच में लगा, फिर भी साउंड कम आ रहा है, आ नहीं रहा है। तो आपको करना क्या है, एक बार लेफ्ट या राइट करने के बाद फिर से बीचों बीच में लगा देना है। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, जैसे आपको एक बार हिला देना, अपडेट कर देना, इधर उधर करके दोबारा से बीच बीच में लगा देना, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। देन आपको देना है बैक। जैसे ही बैक आओगे, आप क्या करना है, जैसे किसी भाई का सवाल था हमारे स्पीकर में पानी भर चुका है या धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आता है, आपको किसी एक ब्राउजर पर चले जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे ही आप इतना सर्च करोगे, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर है, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे आपके सामने ये बॉक्स आएगा व्हाइट कलर का पानी से निकलता हुआ, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा। ये कुछ चीज़ बोलना चाहूँगा, यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिख सकते हैं क्योंकि हम गूगल पर हैं, तो आपको ऐड वगैरह को हटा देना है। और चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, साउंड ऑन हो जाएगा। आपके मोबाइल में पानी वगैरह, सॉरी स्पीकर में पानी वगैरह, आप जैसे इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होता है। धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भरा हो निकाल कर फेंक देगा, आपके स्पीकर में से पूरी तरह से क्लीन एंड साफ कर देता है। एंड आपको इसे लगातार 2-3 बार चला देना है 20-20 सेकंड तक, और आपका स्पीकर पूरी तरह से पानी वगैरह कुछ भी भरा हो या साउंड कम आ रहा हो, बैठ जाती कभी कभी आवाज़ आने लगेगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक कर देना। यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना ही।